नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाना सीखेंगे एक सिंपल सा वैक्यूम क्लीनर। दोस्तों, जो दूसरे वीडियो हैं उनमें काफ़ी मुश्किल होता है बनाना, पंखड़ी वगैरह बनाना। तो आज हम देखेंगे कि एक सिंपल पंखड़ी से वैक्यूम क्लीनर बनाया जा सकता है बहुत ही कम कॉस्ट के अंदर। तो सबसे पहले हम कोई भी एक पंखड़ी ब्लेड लेंगे जो बाज़ार में मिल जाती है। दोस्तों, इस ब्लेड को हम थोड़ा सा चेंजिंग करेंगे। इस ब्लेड के जो चारों पर हैं उनको आधा आधा काटेंगे, कुछ इस तरीके से। जो नीचे का हिस्सा है उस हिस्से को हमें काटना है, ऊपर उठा हुआ हिस्सा हम छोड़ेंगे। इससे क्या होगा दोस्तों कि जो स्पीड होगी हवा फेंकने की, वो इसकी बढ़ जाएगी। क्योंकि इसका स्लोप है, जो इसका कटिंग है, वो कटिंग नीचे की तरफ रहेगी, तो हवा ये अच्छी तरीके से फेंकेगा। और दोस्तों, जैसे ये पंखड़ी कटने के बाद दूसरा एक सबसे बड़ा रोल आता है मोटर का। दोस्तों, हम जो मोटर चूज़ करेंगे वो लेंगे हम डीवीडी मोटर। डीवीडी मोटर डीवीडी के लोडर वगैरह में से हम निकाल सकते हैं, या फिर बाज़ार में मिलती है तो आप वहाँ से भी ले सकते हैं। इस मोटर का ये खासियत होता है कि ये मोटर बहुत ही बैटरी कम खाती है। तो दोस्तों, ये मोटर आप इसी से बनाइएगा। और दूसरा चीज़, हम इस मोटर को स्टैंड करना सीखेंगे बोतल के अंदर। एक हम थोड़ा सा हार्ड वायर लेंगे जो आराम से मुड़ ना सके। इसको वायर को हम प्लास से बीच में से घुमा के और मोटर फिट करेंगे इस तरीके से। मोटर फिट करने के बाद ये जो वायर है, वायर के बीच में मोटर को स्टैंड कर देंगे ताकि बीच में लटक सके। और हम इसके देखिए दोस्तों, इसको आप ग्लू गन लगा दीजिए ताकि मोटर हिलेगी नहीं। और इस मोटर के दो वायर होंगे वो बोतल के बाहर निकाल देंगे। बोतल में पहले हम छेद कर लेंगे। छेद करने के बाद दोनों वायर हैं, इस थोड़ा हार्ड वायर है उसको निकाल लेंगे और इस पर ब्लेड लगा देंगे। दोस्तों, दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। तो डीवीडी मोटर और जो हम ब्लेड लेंगे, जो पंखड़ी लेंगे, बनी बनाई लेंगे। क्योंकि जो हम खुद बनाते हैं टिन वगैरह से काट के, उसका बैलेंस इतना ख़राब हो जाता है कि वो बहुत तेज़ वाइब्रेट करती है और वो हवा ना तो फेंकती है ना कुछ करती है। तो फ्रेंड्स देखिए, इसको हम ऐसे स्टैंड करेंगे, लेकिन इसमें हम पहले छेद कर लेंगे बोतल में। देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे इसको आपको लगाना है। कुछ इस तरीके से लगाना है। बोतल के बीच में छेद कर दें। सामने तो काफ़ी सारे छेद करें दोस्तों, जितने ज़्यादा छेद करोगे उतने अच्छे रहेंगे। और मोटर को बीच में स्टैंड कर देंगे और इसके ऊपर ऐसे बोतल लग जाएगी। और इस बोतल को हम चिपका देंगे, मतलब कि हम सेलो टेप से इतना पैक कर देंगे कि दोबारा खुल ही ना सके। क्योंकि फ्रेंड, कई बार छेद वगैरह रह जाते हैं तो हवा वहाँ से आती रहती है, हमारे जो सामने से जो नोजल होता है उसमें से हवा पास नहीं हो पाती। तो इस तरीके का आप मॉडल बना लीजिए। ग्लू गन्स की सहायता से चिपका लीजिए। और सामने जो छेद कर रखे हमने, वो छेद हमने इसलिए कर रख हमारे पास जो आयरन होता है, गरम सोल्डिंग आयरन, उससे हमने छेद किए हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ से मैं एक और छेद करके तो ये वायर्स निकाल लेता हूँ। तो दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है वैक्यूम क्लीनर का। जो रियल में वर्किंग होगा उस हमारी जो 9 वोल्ट की बैटरी है उससे भी अच्छा बनेगा। और ये जो बोतल है, इसकी बोतल के बीच में हमारे पास कोई भी पतला, मतलब पतले से पतला जो, देखिए दोस्तों, ये पतले से पतले जाली है जो फ्रूट वगैरह की दुकानों में मिल जाती है। हमें फ्रूट इसी में आजकल देने लगे क्योंकि प्लास्टिक बैन हो चुकी है। तो इसमें यूँ रख के इसको काट लीजिए और काट के आप इसको चिपका दीजिए बोतल के दूसरे हिस्से पे। और जैसे ही बोतल के जो जो मोटर की दो वायर है उसको हम बैटरी से कनेक्ट करेंगे, तो दूसरी तरफ से जहाँ पे हमने फ्लेक्सिबल पाइप लगा हुआ है वहाँ से वो सक करेगा 100% दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये जो हमने जो इसका जो नोज़ल बनाया हुआ है वो कुछ इस तरीके से बनाया। नोज़ल काफ़ी बड़ा नहीं होना चाहिए, काफ़ी छोटा होना चाहिए। और ये बोतल के ऊपर हमने बैटरी लगा लिया और इसको स्टैंड करने के लिए लकड़ी भी लगा चुके हैं। दोस्तों, आप बिना स्विच के भी बना सकते हैं। इसके लिए आपको बार बार बैटरी को कनेक्ट करना होगा। और आगे हम देखिए दोस्तों, इसको शायद दोस्तों सब कुछ लगाने के लिए हमें ग्लू गन की सहायता लेनी ही पड़ेगी। ये देखिए दोस्तों, जैसे स्विच को ऑन करता हूँ या बैटरी कनेक्ट करता हूँ
तो फ़ैन घूमेगा, फ़ैन घूमते ही ये देखिए हमारे जो छोटे छोटे जो कागज़ के टुकड़े हैं वो सीधे हमारी बोतल में सक हो जाएंगे। तो दोस्तों आप इसको ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि ये कम कॉस्ट के अंदर ही बन जाता है और सेम उतना ही काम करता है जितना हमारे जो अलग प्रोजेक्ट होते हैं। देखिए दोस्तों, जाली को हमने बीच में नेट को लगा चुके हैं। ओके दोस्तों।